फ्रेंड, मैं डॉक्टर जितेंद्र मोहन रोहट्टा जौनपुर। आज हम लोग डॉक्टर बैक्सन के होम्योपैथिक फेफड़े के रोग के खांसी, सांस लेने में तकलीफ़, कष्ट, श्वास अधिक बलगम के साथ खांसी होना अथवा सूखी खांसी के साथ गाढ़े रंग का बलगम आना। इसमें एंटिमटार्ट 30 या 200, फास्फोरस 30 या 200, र्यूमेक्स 30 या 200, सैंगुनेरिया कैनाडेंसिस 30 या 200, इरियोडिक्टियोल ग्लो, यरबा सेंटा क्यू देने से खांसी में काफ़ी जल्दी फ़ायदा हो जाता है। उसमें एकोनाइट 30, इपिकाक 30, आर्सेनिक अल्बा 30 या 200, रेस्टाक्स 200 बारी बारी से लेने से बहुत जल्दी फ़ायदा होने लगता है। ब्राइनिया 30, फास्फोरस 30, लेने से खांसी में बहुत जल्दी आराम होने लगता है। खांसी में हर बार जितनी बार खांसी आए 1 गिलास पानी में बॉयल्ड गुनगुना 5 बूंद दवा, एक बार एकोनाइट 30 या 200, फिर इपिकाक 30 या 200 15-20 मिनट के बाद, फिर आराम न मिलने पे आर्सेनिक अल्बा 30 और रेस्टाक्स 200 सांस फूलने पे लेने से बहुत जल्दी फ़ायदा होने लगता है। अगर सीने में दर्द हो खांसने से तो ब्राइनिया 30 और फास्फोरस 30 लेने से बहुत जल्दी फ़ायदा हो जाता है। उसमें खांसी बुखार के वजह से बार बार खांसी आना स्वास्थ्य के लिए बहुत ख़तरनाक, डेंजरस। उसमें बच के अपना पानी उबाला गुनगुना हर बार जितनी बार खांसी आए दवा बदलते जाए। एक बार एकोनाइट 30, फिर आधे घंटे के बाद 15 मिनट के बाद इपिकाक 30, फिर चाइना आर्स 30 या आर्सेनिक अल्बा 200, फिर आधे घंटे के बाद रेस्टाक्स 200, ब्राइनिया 30 या 200, फिर आधे घंटे के बाद 15 मिनट के बाद फास्फोरस 30 लेने से जिस दवा से खांसी में जल्दी आराम मिले उससे बार बार लेने से, और हिपरसल्फ 30 गले में गड़गड़ाहट, सूखी खांसी, उसमें एंटिमटार्ट 200 जिसमें कफ निकले, फास्फोरस 30, र्यूमेक्स 30 ठंडी हवा से अगर खांसी ज़्यादा है, सिना 30, सैंगुनेरिया कैनाडेंसिस 200 या 30, इरियोडिक्टियोन ग्लो, यरबा सेंटा क्यू लेने से, ब्लाटा ओरिएंटलिस 30 या 200 सांस फूलने वाले खांसी में लेने से बहुत जल्दी फ़ायदा हो जाता है। अगर बुखार हो तो एक दिन खाना बिल्कुल बंद कर दे, दूध, चाय, बतासा, पानी उबाला लेने से खांसी बहुत जल्दी ठीक होने लगती है। जिस दवा से खांसी में आराम मिले वही दवा बार बार लेने से बहुत जल्दी खांसी में आराम मिलने लगता है। इसी प्रकार से वयस्क से आधी खुराक अथवा जैसे डॉक्टर्स ने सलाह दी हो, जल्दी आराम के लिए दवाई को हल्के गर्म पानी में मिला कर लेने से बहुत जल्दी फ़ायदा हो जाता है। वयस्क अधिक तकलीफ़ में 2-4 दिनों के लिए दिन में हर 2 घंटे के बाद या आधे आधे घंटे 15 मिनट पे दवा बदलते जाए
जिस दवा से ज़्यादा आराम मिले वही दवा बार बार रिपीट करें। सांस में तकलीफ़ होना, कष्ट, श्वास अधिक बलगम के साथ खांसी होना अथवा सख्त सूखी खांसी के साथ गाढ़े रंग की बलगम आना में बहुत जल्दी फ़ायदा हो जाता है। महिलाओं में नाड़ी रोग, संवेदनशील स्त्रियों में बेचैनी, जल्दी उत्तेजित होना, आशंकित अथवा उदास रहना, इसमें जैल्सीमियम 30, सिम्सिफ्यूगा रेसिमोसा 30 या 200, इग्निसिया 200, कालीफास 30 या 200 लेने से बहुत जल्दी फ़ायदा हो जाता है। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।